To our special series on the markets, Market Guru. I am your host, Shail Bhatnagar, and our guest today is Mr. Sanjay Sinha. He's the founder of Citrus Advisors and a man with 36 years of experience in the markets, 16 of them with UTI, 3 plus 3 with L&T Mutual Fund and SBI Mutual Fund, and for the last 12 years, Sinha Saab is managing his own money and for private ultra HNI. Namaste Sinha Saab, a very warm welcome to you, sir. And what a day and time it is these days on Dalal Street. We have almost 25,000 on the Nifty. The budget is now a forgotten event. A bit of a hurdle that we faced on capital gains tax has been digested, and we've moved higher. Sanjayji, is this breakneck speed worrying you a bit? Or is this a result of excessive liquidity on Dalal Street? Which side of the equation do you stand on? First and foremost, thank you for having me on your program. It is always a delight to be on BTTP and talking to you. As far as the budget and its impact on the market is concerned, I will say that we should not take this development very lightly, that the market simply shrugged the impact of the rise in the short term and the long term capital gains tax and has chosen to move ahead in its own stride. I think what it is trying to tell you is that the fact that there is such a large under ownership of equity in India, that the existing equity owners realize fully well that if the STCG and the LTCG hike is not going to dampen investor interest, then they are not going to let go of the equity they are currently holding to the prospective investors coming into the market very cheap. I think therein lies the India story. We need to accept the fact that gone are the days when you could see the market bottom out somewhere around 15 times price earning multiple, which is what used to happen historically. Now, I think with the gush of liquidity, even under an extreme stress, a stressful situation, I would be surprised if the market goes below 17-18 times forward price earning multiple in terms of support. So given where we are today, that support level does not seem to be very far away. At the same time, if you look at the upside potential of the market, there is a rational upside potential and there is an irrational upside potential and there is an exuberant upside potential. So the rational potential of the market, I would say, would be, say, 22 times forward earnings of, at best, FY26, which is where we should peg our expectations from the Nifty return. Anything above that would be irrational, and above that level of irrationality would be the euphoric or the exuberant level, on which, you and I, we have no control. It is a function of the liquidity coming into the market and the events and the pure greed that will bring people to the market. But coming to the number that I was trying to get to is that, what is the rational peak that for the market? I see that, at 22 times forward earnings of FY26, and I take Nifty EPS as, 1290 rupees, you can round it off to 1300 rupees. That level is about 28,500. So from where we are today, we can still see a 12% return from the markets, which on a long-term basis, if you see, is a very healthy return. It is quite possible that, in the intoxication of the heady returns of the last couple of years, people may find this return to be relatively low. But, equity returns of this magnitude, I think, is quite good. So, Sinha Saab, with this argument and equation in the back of our minds, let's take this discussion forward. For those who are fortunate to remain invested in your funds, they are reaping gains of a lifetime. With this kind of rally on the Dalal Street, you see newer and deep-pocketed investors coming to your doorstep and saying, Sinha Saab, ye to rally haath se nikalti ja rahi hai. Ye pakadiye 50 lakh rupaye aur hume utna hi kama ke dijiye, jitna apne अपने पुराने दोस्तों को पुराने निवेशकों को कमा के दिया है. सो दोज हु रिमेन इन्वेस्टेड आर राइडिंग द कोट टेल्स ऑफ दिस वंडरफुल बुल मार्केट. बट फॉर दोज हु आर कमिंग इन, लाइफ इज डिफिकल्ट
And even it is difficult for you because you have to deploy that money at these elevated levels. So how are you grappling with this conundrum? One end, not booking profit, and at the other end, putting in fresh money. Okay, so let me answer your question in two parts. One is that, you know, for those who are bringing in money today, I am clearly telling them that, you know, you need to be prepared for three things. Number one, you should be prepared for a more moderate return. Number two, you should have a longer time horizon than what you are looking at as long term. So I would say that, you know, you should look at a minimum 3 year horizon in which to bring in the money. And thirdly, you will need to respect the quality of stock picking that we will be doing at this level of the market. Because if we are going to be chasing price momentum, then it is quite possible that, you know, we will be getting into slippery ground. Okay. Okay, so that is one part of the response to your question. The other part is that, you know, what do we do with the existing holding? So, you know, we just introspected our own portfolios and we found that, you know, out of 35 stocks that we have in our multi-cap strategy, as many as 10 stocks have already been multi-baggers, in the sense that, you know, they have appreciated by anywhere above 100% to as much as 500% from the point of when we had entered. But the issue is that even at these levels, I am finding it difficult to replace these stocks with some other stock, because to do that, either I have to go down the quality curve or I have to go up the valuation curve in terms of an alternative stock selection. And I would say, you know, thankfully, Shailendraji, many of these multi-bagger stocks of the yesteryears continue to be performers in the market today. Absolutely. But why did I raise this point is that, you know, there will always be a point at which even I will not be able to justify incremental investments in these multi-baggers of yesteryears. Ji. And therefore, for these those who are coming in now, is why I'm telling that, you know, please be prepared for a longer horizon, for a more moderate return, and be respect us for the quality of our stocks. जी सिन्हा साहब, बाजार का एक अनलिखा नियम ये है, जो चीज दुगनी होती है वही दुगनी होती है दोबारा. अब कैसे कैसे नए निवेशकों को ये बात हाजमा कराएं, ये मुश्किल हो जाता है. लेकिन बेहतर यही है कि जो गाड़ी सरपट दौड़ से चढ़ रही है उसमें बने रहें और उसमें क्या कहते हैं वो चेन ना खींचे. तो ये तो बात हुई, ये तो बात हुई आपकी मल्टी कैप्स और मल्टी बैगर्स की. अब ये बताइए सिन्हा साहब, कहाँ आपको कष्ट लग रहा है, आंखों में या सोच में, या जब हम ऐसे नंबर्स देखते हैं कि स्टॉक लगातार 4-5 दिन 5-5, 10-10, 20-20% बढ़ा और उसके बाद भी जितनी भी सोच और समझ आपको है पिछले 34 वर्षों में, उसके भी परे प्राइस जा रहा है, तो उसको कैसे आप जस्टिफाई कर रहे हैं? तो देखिए शरण जी, इसको जस्टिफाई करना तो मुश्किल है. हाँ, बट यू नो, फंड मैनेजमेंट का एक प्रिंसिपल बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट आपको आपकी लर्निंग समय के साथ हमेशा बढ़ानी पड़ती है. आप ये नहीं कह सकते कि जो मैंने पहले सीख लिया बस वही सही है और हम इसके आगे और कुछ नहीं सीख पाएंगे. उदाहरण के तौर पर अगर आप लीजिए, पिछले कुछ महीनों में एक फिनोमेना ने बाजार को पूरी तरह से एनवलप कर लिया, वो था प्रोमोटर्स के द्वारा उनकी खुद की इक्विटी की सेलिंग. जी. एंड अगर प्रोमोटर ने बेचा तो बेचा, अदरवाइज प्राइवेट इक्विटी फंड या ओरिजिनल इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने बेचा. अगर नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस अगर आप देखते पहले के मार्केट्स में, इसको हम लोग बहुत ही नेगेटिव देखते थे अगर प्रमोटर खुद की इक्विटी बेचता था. लेकिन आज के माहौल में शैन जी, आप ये बताइए, जब इतनी ज्यादा लिक्विडिटी बाजार में आ रही और क्वालिटी स्टॉक्स नहीं मिल रहे हैं, तो अगर प्रमोटर उस लिक्विडिटी को ऑब्जॉर्ब करने के लिए अपनी इक्विटी दे रहा है, तो इसको हम नेगेटिव रूप में देखें या पॉजिटिव रूप में देखें? तो ये जो मैंने कहा कि हर मार्केट कंडीशन में आपको कुछ लर्निंग्स जो है वो नए रूप से करनी चाहिए. जी. और आज तो मैं देख रहा हूँ कि लोग जोर शोर से इस बात को उठा रहे हैं कि
सबसे बड़ा ओनर मार्केट में तो सरकार है, और सरकार की होल्डिंग की वैल्यू करीब यू नो 4.5 लाख करोड़ की है, तो सरकार अपनी होल्डिंग क्यों नहीं बाजार में बेच रहा है? हो सकता है कि सरकार बेचे, लेकिन चूंकि बजट में डिसइन्वेस्टमेंट का कोई टारगेट ऐसा निश्चित रखा नहीं गया है अपार्ट फ्रॉम व्हाट वाज द टारगेट अर्लियर, तो लोगों को लग रहा है कि शायद सरकार बाजार में ना उतरे। लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरह की लिक्विडिटी भारतीय निवेशक इक्विटी में दे रहा है, उसको एब्जॉर्ब करने के लिए हमें दो चीजों की जरूरत है। एक, हमें नए पब्लिक इश्यूज को वेलकम करना चाहिए, हाँ अगर वो रीजनेबल वैल्यूएशन पर आए तो हमें उनमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, नए सेक्टर में हमें निवेश करने का अवसर मिलता है। और दूसरा ये कि जहाँ अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स हैं और जहाँ पर प्रमोटर की ओनरशिप बहुत ज्यादा है, अगर प्रमोटर अपने ही स्टॉक में से थोड़ा सा अगर बाजार में बेचे, तो शायद इसको आज के संदर्भ में उतना नेगेटिवली ना देखा जाए जितना कि हम पहले देखते थे। जी सिन्हा साहब, हमारे कॉमन मित्र हैं बम्बई में, उनसे मैं पिछले हफ्ते मिला आके, और उन्होंने एग्जैक्टली यही कहा कि अगर आप लिक्विडिटी बाजार में नहीं ला रहे, अगर आप इक्विटी बाजार में नहीं ला रहे और लिक्विडिटी करीब 50,000 करोड़ से हर साल हर महीने बढ़ रही है, तो आप समझ लीजिए ये बाज़ार फट जाएगा और इसमें बबल बहुत जल्दी बन जाएगा। इसीलिए प्रमोटर्स का शुक्रिया अदा करना चाहिए, क्योंकि वो अपना एक हिस्सा बेचकर नए निवेशकों को बाज़ार में आमंत्रित कर रहे हैं, और अगर आगे वैल्यूएशन उनकी बढ़ जाती है तो बहुत बढ़िया, लेकिन वाकई ये एक काबिले तारीफ बात है कि आपको कम से कम प्रमोटर्स की तरफ से बाज़ार में लिक्विडिटी और इक्विटी आती हुई दिख रही है। सिन्हा साहब, ज़रा बजट को थोड़ा और बारीकी से आप हमारे दर्शकों को समझाइए। आपने एक बहुत बढ़िया रेड फ्लैग रेस किया LTCG और STGC का, कुछ ऐसी चीज़ें आपको बजट में पसंद आई हों जो ऐसा लगता है उस मार्ग पर चलकर निवेशक और बाज़ार यहाँ से और अच्छे रिटर्न कमा पाएगा? कोई स्पेसिफिक सेक्टर आपके जहन में हो, कोई सेट ऑफ स्टॉक्स आउट परफॉर्म करते हुए दिख रहे हो, तो उस पर चर्चा कीजिए। तो देखिए, अगर मैं मैक्रो लेवल पर पहले चर्चा करूं, तो मेरे ख्याल से हम भले ही शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स में बढ़ोतरी की क्रिटिसिज्म करें कि हम तो हैं मार्केट पार्टिसिपेंट्स, हमें कोई भी टैक्स का बढ़ोतरी अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप ओवरऑल बेसिस पर देखें तो इसने हमारे टैक्स स्ट्रक्चर को बहुत सिंपलीफाई कर दिया है, और इसके कारण जो आर्बिट्राज कहें या कोई और शब्द ना मिल रहा हो मुझे इस कॉन्टेक्स्ट में, मैं आर्बिट्राज शब्द का यूज कर रहा हूँ, कम से कम काफी हद तक वो कम हो गया है। दूसरा, इसी का एक्सटेंशन अगर आप देखें तो मैं कह रहा था कि भारतीय निवेशक जो इक्विटी के प्रति इतना आज एक्साइटेड है, हो सकता है कि 3-4 साल के बाद उसकी इक्विटी मोबिलाइजेशन सिर्फ इंडियन इक्विटी मार्केट में प्रॉफिटेबली एब्जॉर्ब ना हो, इन विच केस उसके इन्वेस्टमेंट को हमें ग्लोबल इक्विटी में ले जाना पड़ेगा किसी भी जरिए से। इस बजट में जिस तरह से टैक्स की रैशनलाइजेशन की गई है फॉर ग्लोबल फंड्स एंड फंड ऑफ फंड, मेरे ख्याल से उसने एक रास्ता खोला है। जब आप ये डिसीजन लेने में इसलिए नहीं कतराएंगे क्योंकि पहले ग्लोबल फंड्स को या फंड ऑफ फंड्स को अनफेयरली ट्रीट किया जाता था इक्विटी के नजर से, तो मैं समझता हूं कि ये एक पॉजिटिव है डेवलपमेंट, एक तो सिंप्लीफिकेशन और दूसरा ये के लिए नए एवेन्यूज खोल रहा है। इसी बात जो आपने कहा सेक्टोरल चॉइसेस, तो देखिए जिस तरह की सेक्टोरल रैली हम लोगों ने पिछले कुछ सप्ताहों में या पिछले कुछ महीनों में देखी, ये रैली जो थी ये कॉन्सेंट्रेटेड थी कुछ सेक्टर्स, डिफेंस हो गया, रेलवेज हो गया, पावर हो गया, और शायद ये उस उम्मीद से ये रैली हुई थी कि इन सेक्टर्स में इस बजट में और इंक्रीमेंटल एलोकेशन किया जाए। बाजार की एक्सपेक्टेशन रैशनल हो ऐसी जरूरी बात नहीं, कई बार बाजार कुछ ऐसी उम्मीदें लेके चल जाता है जो कि आप समझ जाए कि वो रीजनेबल नहीं है। ये एक इंटरिम बजट है, फुल बजट 6 महीने के अंदर प्रस्तुत किया जाएगा। सरकार के पास ऐसा कोई कंपेलिंग कारण नहीं है कि वो इस इंटरिम बजट में इन सेक्टर्स के लिए इंक्रीमेंटल इन्वेस्टमेंट या एलोकेशन करे, तो इसलिए इन सेक्टर्स के स्टॉक में देखा मैंने कि एक ठहराव आया है।
और जो शिफ्ट हुआ है वो उन सेक्टर्स पे हुआ है जो कि अब तक उतने फेवर में नहीं थे, जैसे फॉर एग्जांपल कंज्यूमर फेसिंग सेक्टर्स हुए। अगर आप पिछले एक साल का ही प्रदर्शन देख लें तो जहां निफ्टी ने 25% का रिटर्न दिया है के कंपैरिजन में एफएमसीजी इंडेक्स का रिटर्न तो बहुत ही कम है, इंडिविजुअल एफएमसीजी स्टॉक्स का अगर आप देखें तो और भी कम है। तो इन सेक्टर्स के तरफ अब फोकस बढ़ा है। अब तक लोगों का ध्यान ज्यादातर पैसेंजर कार्स के प्रति था, अभी टू व्हीलर्स के बढ़ा है। तो ऐसे सेक्टर्स जो कि कंज्यूमर फेसिंग है उनको इस बजट के कारण ज्यादा अटेंशन मिलना शुरू हुआ। दूसरा, जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही कहा कि अगर आप निफ्टी की रैशनल पीक की लेवल देखें तो हम 12-15% की रिटर्न की उपेक्षा कर सकते हैं। अगर आप उस कॉन्टेक्स्ट में भी अगर आप देखें तो आपको अच्छे क्वालिटी के स्टॉक जो कि नहीं चले हैं उनमें इससे या इससे थोड़ा सा सुपीरियर रिटर्न मिल सकता है। तो हो सकता है कि कुछ एसेट एलोकेशन अब शिफ्ट करके इन सेक्टर्स में आए। प्लस यू नो बजट में जैसे कुछ प्रावधान किए गए जैसे कि डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी और फिर एमएसएमई या हाउसिंग फाइनेंस के प्रति फोकस्ड जो एनबीएफसी हैं उनको फायदा मिला है, ज्वेलरी कंपनीज को फायदा मिला है टैक्स कमी के कारण। एंड ऑफ कोर्स जो सबसे बड़ा अपॉर्चुनिटी जो मुझे लग रहा है जो अभी भी है और कुछ साल तक रहेगा वो ये कि इस साल गर्मी में हमारी पीक पावर कंजम्पशन 250 गीगावाट और सरकारी एस्टिमेट ही है कि 2030 में हमारी पीक पावर डिमांड जो है वो 450 गीगावाट होगी। तो हमारे ख्याल से ये जो अगले 5 साल है इसमें हमें कितनी इंक्रीमेंटल जेनरेटिंग ट्रांसमिटिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कैपेसिटी खड़ी करनी है वो जो अपॉर्चुनिटी पैदा करेगी वो हमारे ख्याल से कुछ सालों की अपॉर्चुनिटी है, ना सिर्फ की कुछ। सिन्हा साहब, वो आपको जमाना याद होगा जब एक फिक्स्ड रिटर्न ऑफ कैपिटल पर सारे पावर प्रोड्यूसर्स काम करते थे, IRR 14% और ब्लू चिप स्टॉक्स हुआ करते थे, बस पोर्टफोलियो में लेके रख देते थे। अब तो यह हाल है कि 14-14% तो महीने में बढ़ जाते हैं। तो ज़रूर बिल्कुल सही अपॉर्चुनिटी है, लेकिन वो स्टॉक इतने आगे निकल चुके समय से कि क्या कीजिए। मतलब इसको बुल मार्केट का शुक्रिया अदा करें या ये कहें कि हाथ से गाड़ी निकल गई, ये एक बहुत ही क्या कहना चाहिए आजकल की हॉट टॉपिक ऑफ डिस्कशन है कि भाई क्या नहीं है पोर्टफोलियो में और क्या हो सकता था। फीलिंग ऑफ मिसिंग आउट मैं यकीनन आपकी तरफ से दर्शकों को बता सकता हूँ कि रोज़ शाम को नाश्ते के, डिनर के और लंच के न्योते आते होंगे कि भाई या तो तुम आ जाओ या हम आपके यहाँ आ रहे हैं डिस्कस करने की, अब क्या करें। क्या ये सच है? ये भी आपकी बात सही है शैलेंद्र जी कि आजकल इक्विटी सोशल कॉन्वर्सेशन का भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा हो गया है। हाँ, अब आप देखें समाज के हर वर्ग में, पहले क्या होता था, हम कहते थे कि जब आपका पान दुकान वाला आपको स्टॉक की टिप देना शुरू करे तो वो मार्केट का पीक मान के चलिए। बट यू नो वो आपके पान वाला तो पिछले एक साल से स्टॉक की टिप दे रहा है बट मार्केट तो अपने पीक पर कहीं नहीं पहुंच रही है। तो कहने का मतलब कि क्योंकि इक्विटी ओनरशिप इतनी डेमोक्रेटाइज हो गई है कि जो पहले देश के कुछ ही हिस्सों तक सीमित थी, जैसे कि फॉर एग्जांपल वेस्टर्न इंडिया, पार्ट्स ऑफ साउथ इंडिया, इसके अलावा इक्विटी के बारे में लोग ना चर्चा करते थे ना ही निवेश करते थे। अब ये इक्विटी का कल्चर जो है वो पूरे देश में फैल रहा है और आप जैसा भी देख रहे हैं नए जो निवेशक आ रहे हैं वो ऐसे प्रदेश से आ रहे हैं जहां इक्विटी की कल्चर ही नहीं थी। यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, इन प्रदेशों से लोग इक्विटी में अब पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ऑब्वियसली अब तो हर सोशल गैदरिंग में ये चर्चा का विषय रहेगा। हो सकता है लोग आपस में नोट्स भी ट्रेड करें कि हमने पिछले सप्ताह ये स्टॉक खरीदी, देखो वो इतना बढ़ गया। हाँ, भले वो इस बात को दबा जाएंगे कि उन्होंने एक 4 स्टॉक खरीदे उसमें से एक बढ़ा और बाकी 3 जो है वो डूब गए, लेकिन वो क्या जरूर होती है। जी सिन्हा साहब, बाजार में ऑप्टिमिज्म ही काम आता है। जो 3 डूबे हुए हैं उनको भी एक दिन सूरज दिखेगा और मेरे ख्याल से एक नया सूचकांक हमें बनाना चाहिए तेज़ी का, कि आजकल तो बहुत सारी पान शॉप्स की चेन्स हैं। जिस दिन पान शॉप की चेन लिस्ट हो गई समझ लीजिए बाजार पीक हो गया। तो और मैं तो कहता हूँ ये दिन भी आए कि SME सेक्टर में
इस तरीके का रिप्रेजेंटेशन आए, ये बिल्कुल डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ इक्विटी है। और हम लोगों ने 70 साल जो बाजार में अभाव देखा है धन का, वो मेरे ख्याल से अब उसकी पूर्ति होती हुई दिख रही है। क्योंकि आप एक बहुत बड़े बैंक के म्यूचुअल फंड यूनिट को हेड करते थे, आप CIO थे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के म्यूचुअल फंड यूनिट के सन 2005 से 2008। सिन्हा साहब ये बताइए कि कुछ दिल में ऐसा लग रहा है कि अब बैंकों में लड़ाई होगी फिक्स डिपॉजिट्स के लिए, HDFC बैंक ने पहला तीर चलाया 0.2% फिक्स डिपॉजिट पर एक्स्ट्रा रिटर्न दे रहे हैं, एक्सिस के, PNB के, ICICI बैंक के आपने नंबरों को बहुत बारीकी से जांचा होगा, सब लोग यही कह रहे हैं त्राही त्राही मची हुई है, इन्वेस्टर जो है वो जा रहा है म्यूचुअल फंड की तरफ, हमारे पास कुछ नहीं आ रहा। अब इसका समाधान क्या है, क्या NIMS कॉन्ट्रैक्ट होंगे? देखिए लॉजिकली डिपॉजिट रेट्स बढ़ रहे हैं और लेंडिंग रेट्स अगर स्टैटिक हैं तो NIMS कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे, लेकिन हो सकता है कि आपकी नेट इंटरेस्ट इनकम तब भी बढ़ जाए अगर आपकी क्वांटिटी ऑफ लेंडिंग यानी कि क्रेडिट ग्रोथ मोर देन कॉम्पनसेट्स फॉर दी कंप्रेशन इन दी नेट इंटरेस्ट मार्जिन, जो कि बैंकों ने काफी हद तक दिखाया भी है। 12-15% की क्रेडिट ग्रोथ अगर हो रही है तो वो NIM के कंप्रेशन को ओवरकम करते हैं। लेकिन आपने ये सवाल जो उठाया अबाउट डिपॉजिट के प्रति आम निवेशक की अपेक्षा, तो ये एक्चुअली सीरियस प्रॉब्लम है सिस्टम का। बिकॉज वो कह रहा है कि पहले जो लोग रिटायर करते थे उनके लिए भी कम से कम फिक्स डिपॉजिट एक बहुत ही अट्रैक्टिव मीडियम होता था रिटायरमेंट की पूल सेविंग्स को डालने के लिए, लेकिन चूंकि उसकी टैक्सेशन होती है एट द मार्जिनल रेट, धीरे धीरे समय के साथ जो बैंक डिपॉजिट्स के इंटरेस्ट का इनकम है वो लोगों को अब निराश करता जा रहा है। और उसके कंपैरिजन में हाँ जो इक्विटी का रिटर्न्स है वो एक्सट्रीमली हाई है, तो देखिए रिटर्न तो आप बराबर नहीं कर पाएंगे क्योंकि दोनों एसेट क्लास एक ऑरेंज है तो दूसरा एप्पल है, लेकिन कई बार ऐसा देखा गया है कि अगर आप कोई टैक्स की इंसेंटिव देते हैं तो उस पर्टिकुलर एसेट क्लास में लिक्विडिटी की फ्लो बढ़ जाती है। इस बजट में भी ऐसी उम्मीद की जा रही थी कि शायद कुछ टैक्स इंसेंटिव दिया जाएगा जहां 25,000 रुपए तक की इंटरेस्ट इनकम माफ होगी वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ हुआ नहीं। बट हमारे ख्याल से जैसा आपने कहा उम्मीद पर दुनिया कायम है, हो सकता है अगर अभी नहीं हुआ तो फरवरी 2025 के बजट में ऐसा कुछ आ जाए, लेकिन बैंक्स की ये सीरियस समस्या है, ये नो डाउट इस प्रकार नहीं कह रही जी। मेरे ख्याल से तीन बड़े बैंक्स के नतीजे आ गए इस हफ्ते, SBI के नतीजों का इंतज़ार है, देखते हैं सबसे बड़ा खिलाड़ी क्या कहता है और फिर इस पर हमेशा की तरह इस चर्चा को और आगे बढ़ाएंगे। सिन्हा साहब, रेलवे और डिफेंस, मतलब उंगलियां कम पड़ जाती हैं कि कितना रिटर्न बाज़ार वालों ने कमाया इन दोनों सेक्टर्स से, और 4-5 दिन की गिरावट और फिर तेज़ी और तेज़ी के बाद और भयंकर तेज़ी, किस तरीके से इस नए वातावरण को समझा जाए जहां पर आप इतना अच्छा मोमेंटम देख रहे हैं? मेरे ख्याल से वैल्यूएशंस के बारे में, PE के बारे में तो डिफेंस काउंटर्स में चर्चा बंद ही हो गई है, अब तो बस ये लोग देखते हैं ऑर्डर बुक क्या है और ये देख लो 4-5 दिन गिरा हुआ है और बस इसमें जम के बैठ जाओ, 10-1 दिन में तेज़ी आ ही जाएगी वापस। क्या समझते हैं आप, ये मोमेंटम प्लेयर्स बाजार को बिगाड़ रहे हैं या ये एक नई कड़ी, एक नया अध्याय आपको दलाल स्ट्रीट पर जुड़ता हुआ दिखा है? तो मुझे लगता है कि देखिए अगर आप दोनों सेक्टर्स को कंपेयर करें तो डिफेंस स्टॉक्स की जो तेजी की शुरुआत हुई थी वो तब हुई थी जब उनकी प्राइस अर्निंग मल्टीपल सिंगल डिजिट पर जी, उनके कंपैरिजन में रेलवे के स्टॉक उतने कम वैल्यूएशन पर नहीं थे जब उनमें तेजी। अगर दोनों सेक्टर्स देखें, दोनों सेक्टर्स में ऑन अ टॉप डाउन बेसिस सरकार के प्रोत्साहन के कारण अपॉर्चुनिटी तो है, लेकिन जितनी बड़ी भी अपॉर्चुनिटी हो वो अपॉर्चुनिटी तो हम लोगों ने वर्ष 2000-2001 में भी देखा था कि .com वाज अ वेरी बिग अपॉर्चुनिटी, और उस अपॉर्चुनिटी की अगले 8 साल की जो पोटेंशियल थी उसको बाजार ने एक ही साल में डिस्काउंट कर दिया। हमारे ख्याल से हम थोड़ा बहुत इस तरह की गलती इन सेक्टर्स में भी कर रहे हैं, इनमें जरूर पोटेंशियल है और सरकार का जो समर्थन है डिफेंस को खास करके और जिस तरह से हम अपनी रेल व्यवस्था को मॉडर्नाइज कर रहे हैं, नो डाउट इन दोनों सेक्टर्स में बहुत अपॉर्चुनिटी है, लेकिन हमें एक बार को थोड़ा सा सांस लेके देखना चाहिए कि क्या हम अगले 7-8 साल की अपॉर्चुनिटी को आज के प्राइस में
डिस्काउंट कर चुके हैं, अगर कर चुके हैं तो फिर अगले 5 साल तक तो फिर हमें आराम ही करना पड़ेगा ना, हम आराम करेंगे, हमारे स्टॉक के प्राइसेस भी आराम करेंगे। तो ये एक मैं समझता हूँ कि एक संदेश है जो कि आपको लोगों को पहुंचाना चाहिए कि देखिए सेक्टर में अपॉर्चुनिटी है दैट इज फाइन, बट आप तो सेक्टर नहीं खरीद रहे ना, आप तो स्टॉक खरीद रहे हैं। एक बार उसकी वैल्यूएशन देखनी चाहिए और वैल्यूएशन पर नजर, जरूरी नहीं है कि आज आपने डिसाइड कर लिया कि वैल्यूएशन ज्यादा है तो वो हमेशा के लिए एक्सपेंसिव ही रहेगा। हो सकता है कि उसको ऑर्डर्स ऐसे मिले कि जो कंपनी पिछले कई सालों से 15% के रेट पे ग्रो कर रही थी, हो सकता है 25% के रेट पे ग्रो करेगी, तो फिर आप रिव्यू करें अपने वैल्यूएशन को, लेकिन सतर्क होने का समय आज। सेना साहब, सतर्क, सावधान और सचेत रहना बाजार में अपने आप में एक अलग तबका है जो ये सब सोच रहा है और साथ ही साथ देख भी रहा है कि कोई इस पे ध्यान दे नहीं रहा, क्या कीजिए। ये भी एक समय है और एक समय ये भी था जब 10:30 से 2 बजे तक कोई काम नहीं होता था, लोग आराम से एक दूसरे से बतियाते थे। अब तो लोग सोचते हैं किसी तरीके से 7 बजे तक ट्रेडिंग हो तो थोड़ा ऑक्यूपाइड रहेंगे। ज़रा इस चर्चा का दायरा बढ़ाते हैं। सिन्हा साहब, आपको क्या लगता है कि सरकार ने ये कस्टम्स ड्यूटी गोल्ड पर क्यों कम करी है? ऑस्टेंसिबल जो मुझे दिखता है कारण वो तो है कि स्मगलिंग को रोकने के लिए, हाँ, और क्योंकि जिस तरह से मासिव स्केल पे स्मगलिंग हो रही थी उससे सरकार को लॉस ज्यादा हो रहा था। दूसरा ये भी संभव है कि अगर आप देखें तो गोल्ड और सिल्वर अब ना सिर्फ स्टोर ऑफ वैल्यू है, ये अब इंडस्ट्रियल कमोडिटी भी होते जा रहे हैं, बिकॉज हमारा ईवी के प्रति और जो अदर इक्विपमेंट्स वगैरह जो हम बना रहे हैं उसमें काफी हद तक सिल्वर का प्रयोग भी होता है। तो हम उस के लिए एक स्टेप में ना बढ़ते हुए हमने अगर एक और स्टेप उठाया है जहां पर हमने इंपोर्ट को कम किया है फॉर द सेक ऑफ द ड्यूटी आर्बिट्राज, तो ये दोनों पर्पस सर्व करता है, स्मगलिंग को भी कर्व करता है और इंडस्ट्री को भी सपोर्ट करता है। जी सिंह साहब, अंतिम 2 प्रश्न। भारत की जो मैक्रो बैलेंस शीट है मजबूती के नए मुकाम पर ऊपर चढ़ती हुई और साथ ही साथ यहाँ पर एक ग्लाइड पाथ दिया गया है कि भाई डेट एज अ परसेंटेज ऑफ फिस्कल डेफिसिट विल कीप ऑन गोइंग डाउन ओवर द नेक्स्ट 2 or 3 years, क्योंकि आप उसी परांगत तरीके से डेट को भी देखते हैं जैसे इक्विटी को देखते हैं, इससे कोई अनुकूल असर इंटरेस्ट रेट्स में, कोई अनुकूल असर आपको रेटिंग्स में आता हुआ दिखता हो अगले 6 महीने साल भर में? बहुत ही संभव है कि ऐसा होगा। और देखिए, एक बड़ी पहल तो तब ली गई थी जब भारत को शामिल कर लिया गया था जेपी मॉर्गन बॉन्ड इंडेक्स जी, उसके बाद एक और इंडेक्स में भी हमारी डेट सिक्योरिटी शामिल हो गई। और ये जो सरकार ने पर अनाउंस किया है कि साल अगर हमारी फिस्कल डेफिसिट 4.9 है जबकि पूरी बाजार एक्सपेक्ट कर रही थी कि 5% के ऊपर होगा, FY25 की फिस्कल डेफिसिट टारगेट 4.9 है, FY26 की 4.5 है, तो उसने एक ग्लाइड पाथ दे दिया है कि, और प्लस इसके अलावा, सॉरी मैं भूल गया एक और महत्वपूर्ण बात, सरकार की ग्रॉस बोरोइंग और नेट बोरोइंग जो इस साल है वो जो इनिशियल एस्टिमेट है उससे बहुत ही कम है। तो इन सब का मिला जुला असर यह है कि आप देखेंगे कि सेकेंडरी मार्केट में इंटरेस्ट रेट धीरे धीरे नीचे ही आना शुरू होंगे। तो एक तरफ अगर हम फूड प्राइसेस और वेजिटेबल प्राइसेस पर कंट्रोल कर लें तो पूरा प्लेटफॉर्म बन गया है इंटरेस्ट रेट को घटाने का, क्योंकि ये मौसमी आपदा और इसके कारण हमारी डिमांड सप्लाई थोड़ी उलझ सी जाती है फूड सप्लाई में, अगर वो ठीक ठाक हो जाए ना तो मेरे ख्याल से बिल्कुल कारण बनता है कि इसी कैलेंडर ईयर में RBI अपने रेट को कम, और इसका फायदा पूरे इंडस्ट्री को मिलेगा बिकॉज बोरिंग रेट्स भी कम होंगे। जी संजय जी, बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। पिछले 30 मिनट बड़े शानदार रहे, हमेशा की तरह आपसे बात करने में बड़ा अच्छा लगता है, नई नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं और बारीकी के आप नए आयाम
सिखाते हैं हमारे दर्शकों को. बहुत बहुत आभार आपका, और मैं उम्मीद करता हूँ जो रिटर्न्स पिछले 8-10-15 महीने में सिट्रस एडवाइजर्स के निवेशकों ने कमाए हैं, वो आगे आने वाले इतने ही समय में या इससे ज़्यादा समय में दिन दुगनी चार चौगनी उन्नति करें. धन्यवाद आपका. बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए. This was, ladies and gentlemen, Mr. Sanjay Sinha, the co-founder of Citrus Advisors, very bullish on the markets. He says that not to take the short-term and long-term capital gains tax lightly. There is large under-ownership of Indian equity at this point of time, and this gush of liquidity might just put the market in that irrational valuation zone, but he feels the markets are pretty fine. Get ready for 28,500, he says, in a span of 12 to 15 months on the Nifty. Thank you for joining us. I hope you enjoyed this conversation as much as I did and our PCR team did. Stay glued to Business Today Television. There is lots more in the pipeline, and I'll be joining you back at 2:30 along with Sakshi. Thank you for watching.